हाय गाइस, कैसे हो? आशा करते हैं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे दोस्तों। और बताएं आप सब लोग क्या हाल है? हम तो अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। आप सब लोग अच्छे हैं या बहुत अच्छे? दोस्तों प्लीज़ बताइएगा। और दोस्तों बताइएगा हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं आप सभी को? अच्छे लग रहे हैं या बहुत अच्छे लग रहे हैं? कमेंट में ज़रूर बताइए। और दोस्तों आपके यहाँ पानी में मौसम ठंडा है कि अभी धूप निकल रही है? धान का विकास हो गया? धान लगने को है कि लग रहे हैं? ज़रूर बताइएगा दोस्तों। हमारे यहाँ तो धान का बरसात हो गया है दोस्तों गई, और बारिश होने भी लगी है। बारिश आ गई, ठंडा मौसम आ गया है। भारी बरसात जो है होने की संभावना बहुत मस्त लगेगा। बारिश होती है तो बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। और दोस्तों लंच दोपहर का हो गया आप सभी का? हमारा तो हो गया है दोस्तों। हम तो खा चुके, दाल चावल सब्जी रोटी खा चुके। आप लोग क्या खाएं ये बताइए। और बताएं दोस्तों, हम आज बहुत दिनों बाद हम अपनी दुकान पे आए हैं। काफ़ी दिन हो गए, कैसे झमोरियाँ निकल आई थी चेहरे पे, जो है दुकान पे आने का जी नहीं कर रहा था दोस्तों। इसलिए जो दुकान पे जो है सब जो गई धूप लगती थी ना, तो सारी घमोरियाँ खिलखिलाहट सी हो जाती थी, इसलिए हम दुकान पे नहीं आ रहे थे। और दोस्तों हमारे वीडियो भी नहीं चल रही है, प्लीज़ दोस्तों बताएं। और दोस्तों बताएं लॉन्ग वीडियो कैसे बनाया जाता है, ये प्लीज़ दोस्तों बता दीजिएगा। हम लॉन्ग वीडियो बनाकर डालते हैं तो कॉपीराइट आ जाती है और चश्मा उतार देते हैं दोस्तों। आँखें हमारी ख़राब हो गई हैं दोस्तों। छोटे बचपन से हम ब्लाउज़ की नहीं सिलाई कर रहे हैं और स्वेटर भी बिन रहे थे, इसलिए हमारी आँखें ख़राब हो गई दोस्तों। और बताएं दोस्तों क्या हाल है? क्या हाल है जनाब आपके? चरा नीचे काटी बकार बिना नींद नहीं आए अधूरा, भतार बिना नींद नहीं आवे अधूरा। दोस्तों हमारी आवाज़ कैसे लगी? आपको सबको प्यारी लगी हो तो हमारे चैनल पर जाए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर करिए दोस्तों। तब तक के लिए टाटा बाय बाय दोस्तों। कल फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।